फैक्ट नंबर 1 दोस्तों, आपको पता होगा कि चीता ही एक ऐसा जानवर है जो सभी जंगली जानवरों में सबसे तेज दौड़ सकता है। पर क्या आपको पता है कि यह सिर्फ 3 सेकंड में 0 से 120 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार पकड़ सकता है। फैक्ट नंबर 2, शायद ही आपको पता होगा कि सुअर के लिए शारीरिक रूप से सीधा आसमान में देखना नामुमकिन है। फैक्ट नंबर 3, कुत्ता और बिल्ली दोनों ही ऐसे जानवर है जिन्हें तूफान और आंधी आने का संकेत पहले ही मिल जाता है। फैक्ट नंबर 4, पेंगुइन ही ऐसा जीव है जिसमें खारे पानी को मीठे करने की क्षमता होती है। फैक्ट नंबर 5, एक डॉल्फिन मछली 5 से 7 मिनट तक अपनी सांस रोक सकती है।